हाय गाइस, मैं वीएस एजुकेशन से। मैंने अगली वीडियो में आपको बताया था जनरल साइंस। इस वीडियो में भी आपको जनरल साइंस ही बताएंगे, समान विज्ञान ही बताएंगे, पर टॉपिक चेंज है इसकी टॉपिक है ध्वनि की गति। किसी चीज़ में कोई न कोई चीज़ ध्वनि रहती है। चलिए तो हम आपको आगे बता दें। शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल वाला आइकन दबाएं, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें। चलिए तब शुरू करते हैं ध्वनि की गति। तो शुरू करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन हमारे लिए है, ध्वनि में वायु की ध्वनि कितनी होती है? किसी को पता है वायु की ध्वनि कितनी होती है? नहीं पता तो हम बता दें, वायु की ध्वनि जो होती है 332 मीटर पर सेकंड। इसको मीटर कहेंगे, इसको पर कहेंगे, इसको सेकंड कहेंगे। ध्यान देते रहिएगा भाई लोग। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। दूसरा दूसरा ले लीजिए, जल में ध्वनि की गति। जल में ध्वनि की गति तो इसका आंसर किसी को पता है? जल में ध्वनि की गति कितनी होती है? नहीं पता तो हम आपको बता दें, जल में ध्वनि की गति 1483 मीटर पर सेकंड, मतलब 1483 मीटर पर सेकंड। चलिए तो इससे आगे बढ़ते हैं। तीसरा, समुद्र जल में कभी समुद्र देखे हैं? तो देखे होंगे, समुद्र जब लहर मारता है तो उसकी आवाज़ कितनी होती जानते हैं? तो मैं आपको बता दो, समुद्र जो लहर है समुद्र जल की ध्वनि की गति कितनी होती है, आपको नहीं पता है तो हम आपको बता दें। तो हम आपको इसका आंसर बताते हैं, समुद्र में 1533 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से ध्वनि उठती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौथा, लोहे में ध्वनि की गति कितनी होती है? लोहा भाई तो बहुत आवाज़ करता है। लोहे में ध्वनि की गति कितनी? लोहे में ध्वनि की गति कितनी होती है, किसी को पता है? किसी को नहीं पता तो हम आपको बता दें, इसका आंसर जो होगा 5130 मीटर पर सेकंड। जानते रहिएगा, ये बेसिक चीज़ें हैं, अगर ये नहीं आपको पता रहेगा तो सही नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले चलिए तब आगे बढ़ते। पांचवा, पारा में ध्वनि की गति। पारा में ध्वनि की गति कितनी होती है? तो हम गाइस हम आप लोग बता दें, इसका जो उत्तर होगा 1450 मीटर पर सेकंड की चाल से आवाज़ आती है पारा में। चलिए तब छठवां आखिरी जो क्वेश्चन हमारा है वो है, कांच में ध्वनि की गति। कांच में ध्वनि की गति कितनी होती है? कांच में ध्वनि की गति कितनी होती है? तो इसका उत्तर हम गाइस आप लोग को बता दें, इसका उत्तर क्या होगा। इसका उत्तर जो है 5640 सबसे हाईएस्ट मीटर पर सेकंड की कांच की ध्वनि निकलती है। चलिए इसी के साथ आज का टॉपिक समाप्त हो गया। हमारे चैनल को जो सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब करें और बेल वाला आइकन दबाएं, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।